आज हम लेट हो गया दुकान खोलने के लिए। आज इसको मीट करने लगा दिया। मेरा कस्टमर लोग थोपा के लिए रुक रहे बेचारा। देखो यहाँ पे, वहाँ पे हम समोसा बना रहे हैं। ये एक सुस्ती राम से गेम में बिस्कुट बिकता है। चमकू भाई इसको मैंने कम लगा। हटो ना, मत दिखाओ ना। ये वीडियो में आने के लिए बहुत शर्म करता है। यहाँ पे मेरा कस्टमर लोग